अयोध्या पहुंचे सीएम योगी आदित्यनाथ ने समाजवादी पार्टी पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने कहा कि जितने अपराध में लिप्त माफिया, इन सब के सपाइयों के चाचा जान थे। माफिया के आगे नाक रगड़ने वाले आज साधु संतों को माफिया कहते हैं। जैसे कुत्ते की दुम सीधी नहीं हो सकती, वैसे ही सपा के गुंडे सीधे नहीं हो सकते। इनसे लड़कर ही उन्हें सीधा किया जा सकता है। वो काम हमारी सरकार कर रही है। दरअसल अखिलेश ने बीते दिनों बिना नाम लिए सीएम योगी पर हमला बोलते हुए कहा था कि मठाधीश और माफिया में बहुत फर्क नहीं होता है। उनके इसी बयान पर सीएम ने रिएक्ट किया है।